चली और रुक्मिणी अपने घर में आटा पिठा रही है और ऐसी रह गली बगली में देव ऋषि नारद बीना बजाता और बड़ी मस्ती गीत गाता। अब रुक्मिणी आटा पिठा रही बगीचे को सुनने लगी। बहुत मीठ हो गीत रसगुल्ले का गीत। कौन सा गीत? रणभूमि में हुआ है अवतार कन्हैया नारद जी को इशारा करो ये बाबा यहाँ नाव ये बाबा यहाँ। नारद जी सीढ़ियां सीढ़ी ऊपर चढ़ गए। रुक्मिणी का जो कम्बल बिछाए दो बैठा और कटोरी में दही करके बूढ़ो डाल के चम्मच ले बाबा दही खा ली। नारद जी ने दही खा पानी से मुसाफ कर रुपट्टा से पहुंचो। अब रुक्मिणी वही बैठ गई रुपट्टा गाल से लगा दी। बोली स्वामी जी हमें नहीं गीत कौन को गाए? देव ऋषि नाथ बोले बेटी ब्रज में भगवान कन्हैया के जन्म धारण करो है और जाने प्रभु जी के दर्शन कर लिए ताकि कई जन्म के पाप न चढ़े। रुक्मिणी बोली एक बात और बताओ। पूछो। अब कन्हैया कहाँ रहते हैं? देव ऋषि नाथ बोले बेटी अब ब्रज को छोड़ के अब द्वारकाधीश हैं। रुक्मिणी बोली एक बात और बताओ। पूछो। उनको ब्याह हुई तो शादी हो गई? देव ऋषि नाथ बोले बेटे उनके बड़े भैया बलराम की शादी हो गई, श्याम की शादी नहीं हुई। श्री सुखदेव जी बोले हे राजा परीक्षित जो लोग की सुनी कि कन्हैया की शादी ना हुई। हटैया मन ही मन में संकल्प कर क्या